सुन, हाँ? इस चकली को ना बिना बाउल को हाथ लगाए तू खा देगी तो 500 रुपए दूंगा। जा। पक्का? हाँ, बिना हाथ लगाए। वो तो मजाक था, अब की बार करके दिखा। चल फिर ये ले, ये अब हाथ नहीं लगाना है, ठीक है? 500 रुपए दूंगा, ले दिखा। इसके नीचे रखो। है? इसके नीचे रखो। अब बाउल कुछ नहीं बदलूंगा, अब खा के दिखा, मान जाऊंगा। चल, और ये ले 500 रुपये ये ले।